সীমান্তে বিএসএফ এর দাদাগিরি আর মেনে নিচ্ছে না বাংলাদেশ একের পর এক জবাব দিচ্ছে বিভিন্ন সীমান্তে কিছুদিন আগেই বিজিবি সদস্যদের পায়ে ধরে মাফ চেয়ে ভারতে ফিরেছেন কয়েকজন বিএসএফ সদস্য এবার ঘটল ভিন্ন ঘটনা বাংলাদেশি ধরে নিয়ে যাওয়ার ঘটনার প্রতিবাদে উল্টো ভারতীয় নাগরিকদের ধরে এনেছেন বাংলাদেশিরা এমন ঘটনা ঘটেছে দিনাজপুরের বিরল উপজেলার ধর্মজৈন সীমান্ত হিন্দুস্তান কি বার্ডার গার্ড फोर्स इस वक्त बहुत ही ज्यादा ह्यूमिलेट हो रही है बेइज्जत हो रही है, इंसल्ट हो रही है बांग्लादेश की बार्डर गार्ड फोर्स के हाथों तारीखी छतरोल भी हो रही है देखें किस तरह से दो बार्डर गार्ड फोर्स जो इंडियन बीएसएफ है उनको बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स पकड़ कर लेके आई उसकी छत्रोल की उन्होंने माफी मांगी अब कैसे उसका रिवेंज लेने के लिए बदला लेने के लिए जवाबी हमला करने के लिए हिंदुस्तान उसके ऊपर फिर पकड़ा गया फिर एक ऐतिहासिक ह्यूमिलेशन हो रही है कैसे बांग्लादेश के किसान को पकड़कर लेकर जा रहे थे अपनी हदूद सरहद में तो फिर बांग्लादेश ने कोई जवाबी फ्लैग मीटिंग नहीं की कोई कुछ रिक्वेस्ट नहीं की बल्कि जवाब में बांग्लादेश के किसान और बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स ने दो हिंदुस्तानियों को पकड़ा फिर क्या हुआ कि कहते हैं ना कि गिव एंड टेक वाली पॉलिसी टिट फॉर टैट वाली पॉलिसी इस वक्त वाकई सही मानों में बांग्लादेश ईंट का जवाब

एक और नया इंसिडेंट यह हुआ है कि इंडियन जो बॉर्डर गार्ड फोर्स हैं वो अब रिवेंज लेना चाहते हैं क्योंकि दो दिन पहले जिस तरह से उनकी धोलाई की दो इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स की फिर वो भगवान के वास्ते माफी मांग रहे थे उसका उसका वो असल में बदला लेना चाहते हैं रिवेंज लेना चाहते हैं तो दो बांग्लादेशी किसानों को उठाकर ले गए दो बांग्लादेशी जो विल्जर्स थे उनको उठाकर इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स ले गए उनको मारा पीटा उनकी ठीक ठाक उनको जख्मी किया लेकिन फिर बदले में बांग्लादेश ने कोई फ्लैग मीटिंग नहीं की बॉर्डर गार्ड फोर्स ने ना ही कोई उनसे रिक्वेस्ट की कि प्लीज हमें दे दो या हमें माफ कर दो तो गलती हो गई बल्कि बदले में बांग्लादेश ने भी दो भारतीय नागरिकों को पकड़ा पकड़कर वो ले आए और उनको रखा उनको मारा पीटा नहीं है क्योंकि प्रोफेशनल अफवाज है प्रोफेशनल बॉर्डर गार्ड फोर्स है बांग्लादेश की उन्होंने अपना जो अमल है अपना जो रवैया है वो दिखाया है वर्ल्ड को कि भाई हम प्रोफेशनली डील करते हैं जिस तरह से अभिनंदन को डील किया था पाकिस्तान ने चाय पिलाकर ठीक है तो दोस्तों इसी के ऊपर एक वीडियो क्लिप है इंडियन इस वक्त बहुत ही ज्यादा बेइज्जत हो रहे हैं ह्यूमिलेशन हो रही है ये एक बहुत वीडियो इस वक्त ट्रेंडिंग पे जा रही है मेरे पास व्हाट्सअप आई मैंने कहा क्यों ना भाई दिनाजपुर बॉर्डर का ये वाक्य है इसको देखे इससे पहले एक वाक जो कल भी पेश आया वो वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर की दहा ग्राम बॉर्डर की थी कैसे वहां पर आकर इंडियन बॉर्डर गार्ड फोर्स दादागिरी करने लगे कि हमने भाई इधर एक मिट्टी की बेस बनाना है यहां पर हमने मोर्चे बनाने हैं बंकर बनाने हैं नोमस लैंड के अंदर फिर जो बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स उसने तो कहा कि गेट आउट और बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड फोर्स की जो इस वक्त बॉडी लैंग्वेज है वो देखने वाली है বিভিন্ন সীমান্তে কিছুদিন আগেই বিজিবি সদস্যদের পায়ে ধরে মাফ চেয়ে ভারতে ফিরেছেন কয়েকজন বিএসএফ সদস্য এবার ঘটলো ভিন্ন ঘটনা বাংলাদেশে ধরে নিয়ে যাওয়ার ঘটনার প্রতিবাদে উল্টো ভারতীয় নাগরিকদের ধরে এনেছেন

আমরা খুব আতঙ্কে আছি এখন আমরা ওই আমাদের লোকজনকে যেমন দুইটা ধরেছে অবশ্য আমরা দুইটা ধরে রাখছি এটা আমরা যেন আমাদের গেলে ছাড়ে ওদেরকে এটা মনে করে আমরা ধরে রাখছি তবে সারাদিন পতাকা বৈঠকের প্রস্তুতি নিলেও তা দিনের আলোতে করেনি বিএসএফ পরে রাত প্রায় নয়টার দিকে নো ম্যানস ল্যান্ডে পতাকা বৈঠকের মাধ্যমে দুই বাংলাদেশিকে ফিরিয়ে দিয়ে ভারতীয়দের নিয়ে যায় বিএসএফ সদস্যরা এর আগে ঝিনাদহ সীমান্তে গুলি ছোড়ে বিএসএফ সদস্যরা ওই গুলিতে এক বাংলাদেশি যুবক গুরুতর আহত হন এছাড়া বিভিন্ন সীমান্তে বাংলাদেশি নাগরিকদের উপর গুলি অব্যাহত রেখেছে বিএসএফ পান থেকে চুন খসলেই বাংলাদেশিদের দিকে তাক করে বন্দুকের ট্রিগার চেপে দেন ভারতীয় সীমান্তরক্ষী বাহিনীর সদস্যরা ভারতের সঙ্গে চীন ও পাকিস্তানের বৃহৎ সীমান্ত রয়েছে সব সীমান্তে ভারতীয় বাহিনী নিস্তেজ হয়ে থাকলেও বাংলাদেশ সীমান্তে চোখ রাঙাই বারবার পাঁচ আগস্ট শেখ হাসিনা রেজিমের পতনের পর বাংলাদেশিরা এর প্রতিবাদ ও প্রতিরোধ গড়ে তোলার চেষ্টা করেছেন আওয়ামী লীগ সরকার পতনের পর থেকে ভারতীয় বিএসএফ নানাভাবে বিভিন্ন সীমান্তে দাদাগিরি দেখানোর চেষ্টা করেছে কখনো আন্তর্জাতিক আইন লঙ্ঘন করে সীমান্তে বেড়া দেওয়া কখনো নদী দখল করা কখনো অবৈধভাবে বাঁধ নির্মাণের চেষ্টা তবে সব ক্ষেত্রেই সাধারণ বাংলাদেশি ও বিজিবি সদস্যদের অনন্য সাহসিকতায় ফিরে যেতে বাধ্য হয়েছে বিএসএফ দিনাজপুর বর্ডার इंसीडेंट है उस पर किस तरह से बांग्लादेश ने भारतीय सुरमाओं को मुंह तोड़ जवाब दिया है धूल चटा के रख दी है और बताया है कि ये अब शेख हसीना का बांग्लादेश नहीं है ये अब नया बांग्लादेश है ये स्टूडेंट्स का बांग्लादेश है ये नोबल प्राइज विनर प्रोफेसर मोहम्मद यूनस का नया बांग्लादेश है अब आपकी दादागिरी हिंदुस्तान की जो दादागिरी है अब नहीं चलने वाली अब हम वो करेंगे जो हमारी आवाम चाहती है अब वो हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे हमने बहुत जुल्म सहे हमने बहुत जबर देखा हिंदुस्तान का बांग्लादेश के ऊपर लेकिन अब कहती है ना हालात बदल गए हैं जज्बात बदल गए हैं सब कुछ बदल गया है अब बांग्लादेश ईंट का जवाब पत्थर से दे रहा है दोस्तों आपका इस वीडियो के बारे में क्या कहना है बताइएगा कमेंट सेक्शन में मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज